Now, dear students, we are going to start part third of the chapter The Happy Prince by Oscar Wilde. We are going to start from page 30. So, open page 30 in your book. When the day broke, he flew down to the river and had a bath. Tonight I go to Egypt, said Swallow, and he was in high spirits at the prospect. He visited all the monuments and sat a long time on the top of the church steeple. इस तरह से उसने रिवर में नहाया और उसने ये डिसाइड किया स्वेलो ने मन ही मन में कि अब वो इजिप्ट जाएगा. बहुत खुश था वो. इस समय शहर की सबसे ऊंची चर्च के स्टीपल पर जाकर बैठ गया. जब व्हेन द मून रोज ही फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस. हैव यू एनी कमीशंस फॉर इजिप्ट, ही सेड क्राइड. आई एम जस्ट स्टार्टिंग. स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, सेड द प्रिंस, विल यू स्टे विद मी वन नाइट लॉन्गर. आई एम वेटेड फॉर इन इजिप्ट, आंसर्ड द स्वेलो. Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Far away, across the city, I see a young man in a garret. He is leaning over a desk covered with papers, and in the glass by his side there is a bunch of withered violets. His hair is brown and crisp, and his lips are red as a pomegranate, and he has large and dreamy eyes. He is trying to finish a play for the director of the theater, but it is too cold to write anymore. There is no fire in the grate, and hunger has made him faint. I will wait for you one night longer, said the swallow, who really had a good heart. He asked if he should take another ruby to the young playwright. Alas, I have no ruby now, said the prince. My eyes are all that I have left. They are made of rare sapphires, which were. Now I'm going to explain you in Hindi. तो इस तरह से जो स्वेलो है उसने नहाया और वो बहुत खुश था क्योंकि वो आज इजिप्ट जा रहा है. शहर की सबसे ऊंची चर्च के स्टीपल पर जाकर बैठ गया. और जब when the moon rose, he flew back to the prince. और उसने वहाँ जाकर बहुत तेज आवाज़ में ही just cried, Have you any commissions for Egypt? आई एम जस्ट स्टार्टिंग. तभी प्रिंस ने उसे आवाज़ दी, स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, एक रात और रुक जाओ. स्वेलो ने कहा कि मैं इजिप्ट जाने का इंतज़ार कर रहा हूँ. तभी प्रिंस ने कहा कि स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, देखो गैरेट में एक यंग मैन है और वो जो पेपर्स हैं टेबल पर, पेपर से कवर्ड एक टेबल है, उस पर एक झुका हुआ पड़ा है एक यंग बॉय. उसके चारों तरफ बंच विदर्ड वॉयलेट्स पड़े हुए हैं और उसके हेयर ब्राउन है, क्रिस्प है, एंड उसके लिप्स पोमग्रेनेट जैसी हैं, पोमग्रेनेट अनार जैसी रेड है. उसकी आंखें बड़ी हैं, जितने बड़े उसके सपने हैं ऐसी उसकी आंखें हैं. और वो डायरेक्टर ऑफ थिएटर के लिए एक प्ले लिखना चाहता है, लेकिन ठंड बहुत है और इसलिए उसके गैरेट में उसकी जो ग्रेट है उसमें कोई फायर भी नहीं है. तो और भूख ने उसको बेहोश फेंट कर दिया है. तो स्वेलो ने कहा मैं एक रात और इंतज़ार कर लूँगा, क्योंकि उसका हार्ट बहुत अच्छा था. इसलिए उसने कहा कि अगर तुम्हारे पास अनदर रूबी है तो दे दो प्ले राइट के लिए. तो तब प्रिंस ने कहा कि मेरी आईज बची हैं केवल, अब मेरे पास कोई रूबी नहीं है और मेरी आंखें रेयर सैफायर से बनी हैं. नाउ टर्न द पेज विच वर ब्रॉट आउट ऑफ इंडिया 1000 years ago, जो कि इंडिया में हज़ारों साल पहले लाए गए थे. ही ऑर्डर द स्वेलो टू प्लक आउट वन ऑफ देम एंड टेक इट टू द प्ले राइट. ही विल सेल इट टू द ज्वेलर एंड बाय फायरवुड एंड फिनिश हिज प्ले एंड सेट. ही सेट, Dear Prince, said the swallow, I cannot do that. And he began to weep. Swallow, swallow, little swallow, he said the prince.
Do as I command you. So the swallow plucked out the prince's eye and flew away to the young man's garret. It was easy to get in, as there was a hole in the roof to throw. This he darted and came into the room. The young man had his head buried in his hand, so he did not hear the flutter. Of the bird's wings, and when he looked up, he found the beautiful sapphire lying on the withered violet. "I am beginning to be appreciated," he cried. "This is from some great admirer. Now I can finish my play." And he looked quite happy. The next day, the swallow flew down to the harbor. He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. "I am going to Egypt," cried the swallow, but nobody minded that. And when the moon rose, he flew back to the happy prince. "I have come to bid you goodbye," he cried. "Swallow, swallow, little swallow," said the prince, "will you not stay with me one night longer?" "It is winter," answered the swallow, "and the snow will soon be here. In Egypt, the sun is warm on the green palm trees, and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them in the sparrow," said the happy prince. "There stands a little match girl. She has let her matches fall in the gutter, and they are spoiled. Her father will beat her if she does not bring some money, and she is crying. She has no shoes or stockings, and her little head is bare. Pluck out my other eye and give it to her, and her father will not beat her." "I will stay with you one night longer," said the swallow, "but I cannot pick out your eye. You would be quite blind then." Now I am going to explain you in Hindi. तो इस तरह से आपने देखा कि जो प्रिंस है उसने बताया कि मेरी आंखों के ये सफायर्स तुम ले सकते हो, क्योंकि ये थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स एगो इंडिया लाए गए थे, और उसने स्वेलो को जो सफायर है वो तोड़ने का आंख से ऑर्डर दिया। लेकिन स्वेलो उसने ये भी कहा कि इसको ज्वेलर को बेच देगा वो प्लेराइट, और उससे अपने लिए फायरवुड खरीद लेगा ताकि वो अपना प्ले फिनिश कर सके। लेकिन स्वेलो ने रोना शुरू कर दिया और उसने कहा कि डियर प्रिंस, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तब प्रिंस ने उससे कहा कि तुम वैसा ही करो जैसा मैंने तुमसे करने के लिए कहा है। तब स्वेलो ने उसकी आँख से सफायर तोड़ लिया और वो वहाँ से उड़ गया, यंग मैन के गैरेट पर पहुँचा। और क्योंकि वहाँ उसमें अंदर जाना बहुत ईजी था, क्योंकि रूफ में एक होल था, इसलिए वो वहाँ पहुँच गया। और उसने यंग मैन के पास में उसके जो हाथ थे वहाँ पर उसने सफायर को रख दिया, और बिना अपने पंख को फड़फड़ाए वो वहाँ से, मतलब सुन ना सके पंख का फड़फड़ाना, इस तरह से वो वहाँ से निकल आया। और जब वह जगा तो उसने देखा कि उसके पास एक ब्यूटीफुल सफायर पड़ा हुआ है उसके बिखरे हुए कागज़ों के पास में। वो अपनी ही तारीफ करने लगा कि मैं बहुत अच्छा हूँ शुरू से ही, और ये किसी ग्रेट एडमायरर का काम है, उसने मेरा प्ले फिनिश हो जाए इसलिए मेरे पास ये सफ़ायर भिजवा दिया है, मैं बहुत खुश हूँ। अगले दिन स्वेलो हार्बर पर पहुँचा उसने, और मैस के वेसल पर बैठ गया, और वहाँ पर कुछ सेलर काम कर रहे थे। तब उसने बहुत तेज़ आवाज़ में बोला कि मैं इजिप्ट जा रहा हूँ, लेकिन किसी ने उसको सुना नहीं। जब चांद निकला तब हैप्पी प्रिंस के पास वापस पहुँच गया, और उसने कहा कि मैं तुम्हें गुड बाय बोलने आया हूँ। तो हैप्पी प्रिंस ने कहा, स्वेलो स्वेलो लिटिल स्वेलो, क्या तुम एक रात और रुक जाओगे? बड़ी ही ठंड है, स्वेलो ने आंसर दिया। उसने कहा कि बहुत जल्दी बर्फ पड़ने लगेगी, और इजिप्ट में सूरज गर्म होता है, और ग्रीन पाम ट्रीज़ होते गर्म होते हैं सूरज की वजह से, और क्रोकोडाइल मड में पड़े रहते हैं और वो लेज़ी दिखाई देते हैं। तब प्रिंस ने कहा कि नीचे देखो स्क्वायर में, वहाँ पर एक छोटी सी मैच गर्ल खड़ी है, जिसकी जो मैचेस हैं वो गटर में गिर गई हैं और वो सारी ख़राब हो गई हैं। अगर वो घर पर कोई भी पैसा नहीं लेकर जाएगी तो जो उसके फादर हैं वो उसको पीटेंगे। देखो उसकी लड़की के पास कोई भी शूज़ और स्टॉकिंग्स भी नहीं है।
उसका सिर भी, उसने सिर पर भी कुछ नहीं पहना है, मेरी आँख से सफायर तोड़ो दूसरा और उस लड़की को दे दो ताकि उसके फादर उसे पीटेंगे नहीं। नाउ द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर।